चलो लगा दे, निकाल ले। दिखा ले भाई, सबको दिखा। दूसरा तार निकाल के दिखा। खील कर, आप सब मुझे दिखाइए खील कर। मोनू भाई कितने mm का है? 2.5 mm का। 2.5 mm का B11 मॉडल पर 2.5 mm का तार हमने छील कर दिखाया है। दिखा दे भाई सबको। ठीक है भाई सब, 2.5 mm का। ये हमारा B11 मॉडल है। आधे mm से लेकर 40 mm तक का मशीन होता है ये।